आज की रेसिपी कोई सिर्फ रेसिपी नहीं, ये सर्दियों से बचाने वाली रेमेडी है। सर्दी के मौसम में कफ एंड कोल्ड से बचने के लिए रेमेडी बनाएं, स्टोर करें, डेली आधा चम्मच खाएं और गुनगुने पानी पिए। इसे बनाने के लिए 250 ग्राम हल्दी और अदरक को छीलकर साफ करें, टुकड़ों में कट कर लें। ग्राइंडर जार में कटे अदरक हल्दी के साथ 1 चम्मच काली मिर्च, काला नमक और पानी डालकर ग्राइंड करें। अब एक पैन में घी गरम करें, ग्राइंड किए सामग्री को डालकर लगातार चलाते रहें। गुड़ डालकर पकाएं, बीच बीच में ढककर पकाएं वरना इसके छींटे चारों ओर फैल जाएंगी। कंसिस्टेंसी थिक हो जाए तो फ्लेम ऑफ करके ठंडा होने के लिए छोड़ दें। ठंडा हो जाए तो एयर टाइट जार में स्टोर करें। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें।